वेरी हेल्दी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू एंड जय हिंद टू माय लवली स्टूडेंट्स. होप यू हैव एंजॉयड योर लास्ट वीक वेल एज रेनी वेदर इज हियर. एंड टुडे वी विल स्टार्ट विद द स्टोरी ऑफ सकल एंड विलास. बट बिफोर स्टार्टिंग द टुडेज टॉपिक लेट्स हैव अ वेरी क्विक रिवीजन व्हाट वी हैव डन इन आवर लास्ट वीडियो. ओके, सो इन लास्ट वीडियो वी हैव स्टार्ट आवर चैप्टर 2, दैट इज पीपल एज रिसोर्सेज. And I have already told you, people as resources means the human capital. See students, you can't, it depends upon you, not you. See, every coin has two sides, right? So we also have to see the positive side. In the same way, we are seeing our population. So population is an asset for us, not a liability. And why we are talking about the population? Because the topic, chapter name is people as resource. So there are four factors of production we have studied about, that is land, labor, capital and human capital or entrepreneur, right? So we are going to discuss about this one. Population is an asset for the economy rather than the liability. Why it is an asset? If we invest in that, agar hum population mein invest karenge in the form of education, medical, proper health care, so definitely they will become the asset for our future, for our economy rather than a liability. Asset means the property, the positive things we have. Property in the sense, it's easy for you to understand the meaning of this word, that is known as the asset, right? Or liability ka matlab koi bojh jo hum bolte hain. Jaise maine aapko example diya tha, if you remember, ki aap apne parents ke liye kya ho, ek asset ho, right? Population becomes human capital when there is investment made in the form of education, training and medical care. जब हम उसमें education, training और medical की form में उनको हम अगर अच्छे से train करेंगे, then they definitely become an asset for us, right? Now human as resource. Now what they are saying, investment in human capital yields a return just like investment in physical capital. क्या कह रहे हैं, अगर आपको ये एग्जाम्पल हो, इफ वी आर सेविंग, अगर आपको याद हो कि अगर हमने 200 रुपए बैंक में जमा कराए हैं सेविंग अकाउंट में, देन दे आर गिविंग द इंटरेस्ट, राइट? फिजिकल कैपिटल की तरह हमें इसमें इन्वेस्टमेंट मिल रहा है. अगर हम पॉपुलेशन में भी इन्वेस्टमेंट करेंगे इन द फॉर्म ऑफ एजुकेशन, ट्रेनिंग एंड मेडिकल केयर, देन डेफिनेटली दे विल गिव अस प्रूव एज अ एसेट फॉर अस. Next, we have studied about the developed human resource. Developed means what we are talking about, the metro cities. See students, if you remember क्या अभी हमारा सैटरडे को दोबारा से लॉकडाउन हो गया था, because so many cases are there, right? क्योंकि अनलॉक हुआ था तो everyone is going to their working place, सब लोग बाहर निकल रहे हैं. तो मैंने आपको तब भी एग्जाम्पल दिया था कि जो ये हमारा कोरोना वायरस चल रहा है, अगर जो पढ़े लिखे लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, वो अपने घर में रह रहे हैं और मतलब सैनिटाइज कर रहे हैं प्रॉपर. सो ये डेवलप्ड है बिकॉज दे आर हैविंग द नॉलेज अबाउट दिस. दोज हु आर इलिटरेट, कुछ लोग वो चीज को समझ ही नहीं पा रहे हैं व्हाट वी आर गोइंग थ्रू, राइट? सो जो हमारी डेवलप्ड ह्यूमन रिसोर्स है वो हमें हायर इनकम देती है, हमारी सोसाइटी के लिए एक एडवांटेज है, सुपीरियर है बाकी अदर रिसोर्सेज से, लैंड, फिजिकल एंड कैपिटल. कैसे? जैसे हमने ग्रीन रेवोल्यूशन और आईटी रेवोल्यूशन का एग्जांपल लिया था कि हमारे ग्रीन रेवोल्यूशन में एचआईवी सीड्स हम यूज करने लगे हैं, प्रॉपर पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड यूज करते हैं, तो हमारा ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से हमारा प्राइमरी सेक्टर ने हमें बहुत ज्यादा प्रोडक्शन देनी स्टार्ट कर दी थी. एंड इन द आईटी रेवोल्यूशन ऑल्सो वेन द मोर एंड मोर टेक्नोलॉजी हैव ग्रोन अप, ठीक है? सो हमने ये भी पढ़ा था कि हम इस टॉपिक में क्या पढ़ेंगे, दैट इज द स्टोरी ऑफ सकल एंड विलास. And today we are going to cover the two topics, story of Sakal and Vilas, and the second one is economic activities by men and women. Okay, so let's begin with the topic, story of Sakal and Vilas. See, story of Sakal and Vilas. What they are trying to say, students. See, I'm very very bad at drawing, so don't look at my drawing at all. Just try to understand what I am explaining. Okay. Story of Sakal and Vilas. They are going to help us to understand how investment in people can make them more productive. अभी हम पीछे ही पढ़ के आए कि अगर हम अपनी population में investment करेंगे in the form of education, medical और proper training के साथ, तो they are going to be proved as our asset rather than our liability, right? So अब हम यही पढ़ने वाले हैं.
अब देखिए यहाँ पे दो लोग बने हुए हैं, साकार एंड विलास, अगर आपको दिख रहा हो. सी ये हमारा साकार है, ठीक है, ये हमारा एक अच्छा सा बच्चा है और ये हमारा विलास है. ये भी अच्छा बच्चा है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन इन दोनों में फर्क क्या है? सो व्हाट अबाउट साकार, व्हाट हैपन टू दिस पर्सन एंड व्हाट हैपन टू दिस वन? सी दे बोथ आर लिविंग इन वन विलेज, राइट. सो द पेरेंट्स ऑफ साकार वॉन्ट्स कि ये बहुत एक अच्छा बच्चा बने. सो वो उसे स्कूल भी भेजते हैं, वो उसको प्रॉपर हेल्थ मतलब उसकी ध्यान रखते हैं, उसे स्कूल भी भेजते हैं, उसके एजुकेशन में भी इन्वेस्ट करते हैं और उसको मतलब प्रॉपर ट्रेन करते हैं, ठीक है, राइट, ट्रेन विद गुड हैबिट्स, ओके. सो और उसे पढ़ने के लिए फिर वो बाहर जो है सिटी में भी भेज देते हैं फॉर दी स्कूलिंग कॉलेज एवरीथिंग, वो उसे मतलब सिटी में भेज देते हैं. तो जब वो वापस आता है तो वो एक बहुत अच्छा मतलब स्टूडेंट बन जाता है, ओके. और जो ये हमारा विलास है उसके साथ क्या होता है, द वन बॉय हु इज स्टैंडिंग हियर, उसके साथ ये लोग क्या करते हैं? वेट, जस्ट वेट फॉर अ सेकेंड स्टूडेंट्स, सम प्रॉब्लम इज देयर, दैट्स व्हाई अ गैप आई हैव टू टेक. सो विलास के साथ क्या होता है, विलास के जो पेरेंट्स होते हैं वो खेतों में काम करते हैं एंड वो इंटरेस्टेड नहीं होते उसे स्कूल भेजने में और ना उसकी प्रॉपर हेल्थ के लिए, क्योंकि उसके फादर भी ऐसे होते हैं. सी देयर आर टू सिचुएशन, अगेन देयर आर टू सिचुएशन, हम ये इमेजिन कर लेते हैं, ये हमने इमेजिन करा हुआ है, हमें इमेजिन कर रहे हैं कि जो साकार के पेरेंट्स हैं वो बहुत रिच इन द सेंस कि मतलब दे आर हैविंग 3-4 लैंड्स और बहुत ज्यादा पैसा है उनके पास अकॉर्डिंग टू द विलेज, राइट. और जो विलास है उसके पेरेंट्स के पास इतना पैसा नहीं है, ये हम इमेजिन करें, दिस इज नॉट मेंशन इन द स्टोरी, राइट. सो वो क्या करते हैं, जब उनके पास पैसा ही नहीं है तो वो सोचता है क्या करेगा पढ़ लिख के और हम उसे अपने आप कर लेंगे, हमारी हेल्प करेगा, बल्कि अगर ये यहाँ रहेगा, अगर हमने इसे बाहर भेज दिया तो फिर हम कैसे काम करेंगे. सो उसके पेरेंट्स जो है वो उसमें इतना इंटरेस्ट नहीं लेते और यही चीज विलास में भी आ जाती है कि मुझे स्कूल नहीं जाना और जैसा हूं मैं वैसे ही ठीक हूं. सो अगर आप देखो प्रॉपर देखो सो जो सकाल है वो थोड़ा हेल्थ में भी ठीक है, मतलब बहुत ज्यादा हेल्दी नहीं है और बहुत ज्यादा बिल्कुल पतला भी नहीं है, जिसे हम जिसे कहते हैं कि इसमें कोई कमी हो. और विलास जो है वो अकॉर्डिंग टू सकाल थोड़ा सा वीक है, कमजोर है. दे बोथ आर स्टैंडिंग एट अ प्लेस और वो डिस्कस कर रहे होते हैं, ठीक है. अब होता क्या, मतलब मैं आपको समझाना क्या चाह रही हूं, इसमें जो मेन पॉइंट है दैट इज इन्वेस्टमेंट इन ह्यूमन रिसोर्सेज, वाई दिस मीन्स थ्रू, हम ह्यूमन रिसोर्सेज में अगर जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं विच इन द फॉर्म ऑफ एजुकेशन एंड मेडिकल केयर कैन गिव हाई रेट्स ऑफ रिटर्न इन फ्यूचर. इट्स ऑफकोर्स आप लोग हो, ठीक है, हम आप लोगों का एग्जाम्पल लेते हैं, पेरेंट्स आपको प्रॉपर स्कूल भेजते हैं और आपकी प्रॉपर हेल्थ का ध्यान रखते हैं, आप अगर कहते हो कि मुझे क्रिकेट की कोचिंग चाहिए या एक्स वाई जेड आप कुछ भी कहते हो तो पेरेंट्स आपको कंसिडर करते हैं, ठीक है, आपका ध्यान रखते हैं. बट ऑन द अदर साइड अगर हम आपके मेड की बात करें, आपके मेड के जो बच्चे होते हैं, सारे मेड के बच्चे स्कूल्स नहीं जा पाते होंगे या जाते भी होंगे तो ऐसे थोड़े गली वली के स्कूल में प्रॉपर हेल्थ का ध्यान नहीं रखते होंगे. आप खुद कंपैरिजन कर सकते हो कि एक के पेरेंट्स इंटरेस्टेड हैं तो उसने करवाया, एक के पेरेंट्स इंटरेस्टेड नहीं है या और वो खुद भी इंटरेस्ट नहीं है तो उसमें वो चीज नहीं हुई. सो ये सेम गवर्नमेंट के साथ है, हम अगर ह्यूमन रिसोर्स में एजुकेशन और मेडिकल केयर के थ्रू अगर हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो इन फ्यूचर वो हमें ही फायदा करेगा. अगर आप लोग थोड़ा बहुत ध्यान देते हो तो जब पोलियो के ड्रॉप्स मिलते हैं, पोलियो ड्रॉप्स पिलाए जाते हैं, सो इफ यू लाइक पे अटेंशन लिटिल बिट टू दैट वन, जब पोलियो कैंप खत्म हो जाता है तो थोड़े थोड़े टाइम में वो घर पे आके पूछते रहते हैं कि पोलियो का कोई बच्चा तो नहीं है, 5 साल से छोटा कोई बच्चा भी नहीं है. और ये तो आपका बेस्ट एग्जाम्पल जो मैं अब नेक्स्ट देने वाली हूँ. आप अभी रिसेंटली अगर अपने घर के बाहर मतलब आप कुछ देख रहे हो, अपने मम्मी से पापा से पूछना अगर आपने ये चीज एक्सपीरियंस नहीं करी, आपके घर के बाहर 2-3 लेडीज आती हैं, दे आस्क कि घर में कितने मेंबर्स हैं, कोई बाहर से तो नहीं आया, किसी को खांसी जुकाम तो नहीं है, दे आर मतलब टेकिंग प्रिकॉशंस, गवर्नमेंट इज टेकिंग प्रिकॉशंस फॉर द कोरोना वायरस, राइट, समझ में आया, वो आपकी मेडिकल केयर के लिए ध्यान दे रही है, गॉट माई पॉइंट. अभी दो सिचुएशन जो हमारी जो साकार विलास है उसकी दो सिचुएशन
हमारे फर्दर डिवाइड होती है, और वो क्या कहती है, सी एक बन जाती है हमारी वर्चुअस साइकिल, एक बन जाती है हमारी विशियस साइकिल। अब ये दोनों क्या है सिचुएशन, देखो हुआ क्या, ये मिस्टर साकाल के पापा है सपोज, ठीक है, ये मैं ड्रॉइंग द सेंस, ये एग्जाम्पल मैंने पहले से ड्रॉ करके रखा हुआ है, ये उसके फादर है, ठीक है। अब फादर है, फादर की शादी हुई, शादी के बाद हमारा ये साकाल आ गया, तो ये साकाल जो है क्या करेंगे, इसके पेरेंट्स ने साकाल को, ये हमारा साकाल है, ये साकाल जो है उसे बाहर भेज दिया पढ़ने के लिए, ठीक है, भेज दिया पढ़ लिखकर आया। जब साकाल की शादी हुई, सो फिर जब वो शादी करेगा ऑब्वियसली बात है पढ़ा लिखा है तो एक एजुकेटेड वाइफ से करेगा, एजुकेटेड लड़की से करेगा। जब एजुकेटेड हस्बैंड वाइफ है दोनों, तो जब उनका बेटा होएगा तो सेम वो उसे भी पढ़ाई के लिए फोर्स करेंगे, उसकी प्रॉपर मेडिकल केयर करेंगे। तो ये सारी हमारी जो साइकिल चलती रहती है, इसे बोलते हैं वर्चुअस साइकिल। वर्चुअस साइकिल मीन्स व्हेन अ साइकिल इज कंटिन्यू फॉर अ होल लाइफ, राइट, गॉट माई पॉइंट। ये इतने खुश इसलिए है क्योंकि ये इन्हें हर वक्त जो है पढ़ाई मिलती रहती है, तो ये खुश हो जाते हैं कि हाँ मैं तो वर्चुअल साइकिल से बिलोंग करता हूँ, दैट इज अ वेरी गुड साइकिल, ठीक है। एक सेकेंड साइकिल होते हैं हमारे विशियस साइकिल, जो आते हैं मिस्टर विलास की। मिस्टर विलास की साइकिल कैसे, सपोज मिस्टर विलास के पेरेंट है, ठीक है, उनकी जब शादी हुई और ये हमारे मिस्टर विलास जब आ गए, उनका जब बेबी हुआ, तो ना तो मिस्टर विलास के पापा पढ़े हुए, तो उनको कोई शौक नहीं था कि मेरी बहुत एजुकेटेड वाइफ है, उन्होंने भी ऐसी वाइफ से लड़की से शादी कर ली। जब उनका बेबी आया तो उन्होंने पढ़ाई में इंटरेस्ट ही नहीं दिखाया और उनका बेबी भी फिर ऐसी हो गया, उन्होंने कभी उसे स्कूल नहीं भेजा, कभी उसकी मेडिकल हेल्थ पे ध्यान नहीं दिया, कुछ नहीं करा, ठीक है। अब क्या होता है मिस्टर विलास, अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि मैम जरूरी तो नहीं है कि अगर मम्मी पापा पढ़े हुए नहीं है तो बच्चों को भी नहीं पढ़ाते, और या फिर उनके बच्चे इतना ऐसे बिहेव नहीं करते। हाँ दैट्स राइट, अगर यहाँ पे मिस्टर विलास जो है वो खुद शहर चले जाए पढ़ने या फिर स्कूल में पढ़ने, तो वो साइकिल अपने आप कन्वर्ट हो जाएगी वर्चुअस साइकिल में। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो वो साइकिल विशियस साइकिल में ही कंटिन्यू होती रहेगी। सो एक साइकिल ऐसी है हमारी जो एक बहुत अच्छे पर्पस के लिए चल रही है, और एक साइकिल ऐसी हमारी है जहां पे कोई प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है, प्रॉपर एजुकेशन नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। सो आगे ये क्या कह रहे हैं, कंट्रीज लाइक जापान हैव इन्वेस्टेड ह्यूमन रिसोर्सेज, दे डू नॉट हैव एनी नेचुरल रिसोर्सेज। इफ यू नो दैट जापान एक ऐसी कंट्री है जहां पे बहुत ज्यादा रिसेंटली अर्थक्वेक आते रहते हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा फ्लड्स भी आते हैं, मतलब दे आर द वर्स्ट, दो मतलब दैट कंट्री वन हू फेस द नेचुरल डिजास्टर्स वेरी सून, राइट। सो ये क्या कहते हैं कि हमारे पास कोई नेचुरल रिसोर्सेज नहीं है, हमारे पास कोई ऐसा तरीका नहीं है कि हम अपनी नेचुरल रिसोर्सेज में इन्वेस्ट कर सके। सो व्हाट दे हैव डन, दे हैव इन्वेस्टेड ऑन पीपल, उन्होंने अपने पीपल पे इन्वेस्ट करा, उनकी मेडिकल हेल्थ पे, उनकी एजुकेशन पे, तभी तो जापान की जो टेक्नोलॉजीज होती है वो इतनी हाईफाई है, मतलब उन्होंने अपने बच्चों को बचपन से ही ऐसा ट्रेन करा है कि उनका जो माइंड है वो वैसे ही चलता है, राइट, स्पेशली इन द फील्ड ऑफ एजुकेशन एंड हेल्थ। उन्होंने अपने सारे वहां पे किड्स को, मतलब बॉर्न किड्स, छोटे छोटे बच्चों को भी बहुत अच्छे से ट्रेन कर रखा है। दीज पीपल हैव मेड एफिशिएंट यूज ऑफ अदर रिसोर्सेज लाइक लैंड एंड कैपिटल। अगर उनके पास मतलब जो रिसोर्सेज अवेलेबल है दैट इज लैंड और कैपिटल, लेबर नहीं है या फिर जो भी एक्स्ट्रा है हमारे पास, तो उन्होंने अपनी लैंड और कैपिटल को इतने अच्छे से यूज कर रखा है कि जो उनकी नेचुरल रिसोर्सेज, मतलब वही नेचुरल रिसोर्सेज में इफ दे आर नॉट हैविंग एनी काइंड ऑफ अदर रिसोर्सेज, सो दे हैव इन्वेस्टेड वेल इन द एजुकेशन एंड हेल्थ। उन्होंने अपने बच्चों पे, एजुकेशन हेल्थ पे इतना फोकस करा है जो अल्टीमेटली उन्हें ही वो फायदा करा है। गॉट माई पॉइंट, ओके। सो द नेक्स्ट टॉपिक वी आर गोइंग टू स्टार्ट, दैट इज द इकोनॉमिक एक्टिविटीज बाय मेन एंड वुमेन। दिस इज गोइंग टू बी वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक स्टूडेंट्स, so let's begin economic activities, so let's start। सबसे पहले what are the economic activities, हमें ये तो बोल दिया कि economic activities by men and women, but what are the economic activities। see students, whenever you are going to hear the word economic या economy, economy का मतलब होता है the state of a country, right, ये हो गया। but when we are talking about the economic word, this word, it means it is related to the money, that's it।
इकोनॉमी में भी मतलब वही होता है, स्टेट ऑफ अ कंट्री कैसे इन टर्म्स ऑफ मनी, द वर्ड जीडीपी इफ यू हैव नो अबाउट दैट राइट। और इकोनॉमिक एक्टिविटी मीन्स ऐसी कौन सी एक्टिविटीज है जिनसे हमें पैसा मिलता है। सो अभी क्या कह रही है, एक्टिविटीज सॉरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज आर दोज एक्टिविटीज विच प्रोवाइड अस मनी, जो एक्टिविटीज हमें मनी प्रोवाइड करती हैं दोज आर नोन एज इकोनॉमिक एक्टिविटी राइट। या फिर हम ये कह सकते हैं एक्टिविटीज विच गिव अस मनी बाय प्रोड्यूसिंग समथिंग, इकोनॉमिक एक्टिविटी आर दोज एक्टिविटी विच प्रोवाइड अस मनी, कैसे एक्टिविटीज विच गिव अस मनी बाय प्रोड्यूसिंग समथिंग, ऐसी एक्टिविटीज जो हमें मनी देती है वेन एवर वी प्रोड्यूस समथिंग राइट। अब इकोनॉमिक एक्टिविटी आर क्लासिफाइड इनटू थ्री मेन कैटेगरीज, जो हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है वो हमने मेन तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर रखी है, नॉट टेन कैटेगरीज, देयर आर थ्री सेक्टर्स दैट इज प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शरी ठीक है। सी इन क्लास टेंथ यू आर हैविंग अ पर्टिकुलर सिंगल चैप्टर फॉर दीज थ्री सेक्टर्स, बट नाउ आई एम गोइंग टू गिव यू द इंट्रोडक्शन ओनली। सो इन द प्राइमरी एक्टिविटी वॉट वी डू एक्सट्रैक्शन ऑफ रॉ मटेरियल, एक्सट्रैक्शन का मतलब होता है बेसिकली प्राइमरी सेक्टर जो होता है हमारा ऐसा सेक्टर होता है जिसमें हम नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करके एक रॉ मटेरियल रेडी करते हैं सो दैट वी कैन सेल इन द मार्केट टू सेकेंडरी एंड टर्शरी सेक्टर राइट। और सेकेंडरी सेक्टर ऐसा क्या होता है, सेकेंडरी सेक्टर इज दैट सेक्टर विच इन विच रॉ मटेरियल आर कन्वर्टेड इन टू द सेमी फिनिश और फिनिश गुड्स फाइन। और टर्शरी सेक्टर इज दैट सेक्टर विच प्रोवाइड अस सर्विसेज। अब ये तीनों कंबाइन करके क्या बोलते हैं हमें, द एक्टिविटीज इन दिस सेक्टर रिजल्ट इन द प्रोडक्शन ऑफ गुड एंड सर्विसेज एंड दे एड वैल्यू टू द नेशनल इनकम। अब ऑब्वियसली बात है दे एड टू द वैल्यू ऑफ द नेशनल इनकम, वट एवर वी आर गोइंग टू डू प्रोड्यूस, हम जो भी कुछ करेंगे वो अल्टीमेट सी बात है कि वो हमें कुछ ना कुछ प्रोवाइड करेगा राइट। सो लेट्स हैव अ एग्जाम्पल ऑफ दीज थ्री सेक्टर्स, वॉट आर द एग्जाम्पल्स बेसिकली, अगेन आई एम सेइंग आई एम वेरी बैड एट ड्रॉइंग सो डोंट कंसिडर माई ड्रॉइंग, जस्ट कॉन्सेंट्रेट ऑन माई वर्क। फॉर कल्टिवेशन ऑफ कॉटन, दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ द प्राइमरी सेक्टर राइट। अब ये प्राइमरी सेक्टर में हमें क्या बोल रहा है, सी डिपेंड्स मेनली बट नॉट एंटायरली ऑन नेचुरल फैक्टर्स लाइक रेनफॉल सनशाइन एंड क्लाइमेट। सो इट डिपेंड्स मेनली बट नॉट एंटायरली ऑन द नेचुरल फैक्टर्स लाइक रेनफॉल सनशाइन एंड क्लाइमेट। अब क्या कर रहे हैं, जो कॉटन है राइट, कॉटन किस किस पे डिपेंड करती है, हमारी रेनफॉल पे, हमारी सनशाइन पे एंड वॉट एवर द क्लाइमेट इट इज ठीक है। क्लाइमेट अब हमने कॉटन के एग्जाम्पल क्यों लिया, बिकॉज इट इज अ नेचुरल प्रोडक्ट। अब कॉटन से हमारे कॉटन क्लोथ बनते हैं, हमारे बहुत सारी चीजें हैं जो हमारी कॉटन से बनती है, नॉट ओनली कॉटन क्लोथ बट देयर आर सो मेनी प्रोडक्ट विच प्रोड्यूस्ड बाय द कॉटन। बाय वी आर टेकिंग दिस काइंड ऑफ एग्जाम्पल बिकॉज वी आर डिस्कसिंग अबाउट द प्राइमरी सेक्टर, हम किस सेक्टर की बात कर रहे हैं, प्राइमरी सेक्टर। अगर आपने प्राइमरी सेक्टर अभी पढ़ा हो जिसे मैंने आपको डिफाइन करा एक्सट्रैक्शन ऑफ रॉ मटेरियल, तो हम रॉ मटेरियल को एक्सट्रैक्ट कहां से करेंगे, फ्रॉम द नेचुरल प्रोडक्ट्स। इट्स वेरी सिंपल, प्राइमरी सेक्टर में बेसिकली हम एक्सट्रैक्ट करते हैं नेचुरल प्रोडक्ट्स को, जैसे फॉर डेयरी इट्स अ बायोलॉजिकल प्रोसेस एनिमल्स का है, अवेबिलिटी ऑफ फॉडर, हम उन्हें कैसा खाना खिलाते हैं, अगेन दीज आर द नेचुरल प्रोडक्ट्स, डेयरी फिशिंग एग्रीकल्चर ये सारे हमारे क्या है, दीज आर द एग्रीकल्चर रिलेटेड सेक्टर ठीक है। हम इन्हें नेचुरल प्रोडक्ट्स को वी कंसिडर्ड एज अ रॉ मटेरियल, गॉट इट, अंडरस्टैंड। बेसिकली इन द प्राइमरी सेक्टर वी डिस्कस अबाउट द रॉ मटेरियल नेचुरल प्रोडक्ट्स ओके। नेक्स्ट वी आर हैविंग सेकेंडरी सेक्टर। अब हम सेकेंडरी सेक्टर में क्या करते हैं, सेकेंडरी सेक्टर में हमने जैसे भी पढ़ा कि वी कन्वर्ट द रॉ मटेरियल इन टू द फिनिश और इन द सेमी फिनिश गुड्स। सो वॉट दे आर ट्राइंग टू से, नेचुरल प्रोडक्ट्स आर चेंज इन टू अदर फॉर्म थ्रू वेज ऑफ मैन्युफैक्चरिंग दैट आर एसोसिएटेड विद इंडस्ट्रियल एक्टिविटी। अब यहाँ पे इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज जो है रिलेटेड टू द मशीनरी एंड द टेक्नोलॉजी, वॉट काइंड ऑफ मशीन वी आर यूजिंग, वॉट काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी वी आर यूजिंग। अब हमने इसमें क्या करा है, सी अगर आपको दिखाई दे रहा हो पहले हम इसको पढ़ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमारा कॉटन फाइबर है ठीक है, स्पिन यार्न, वीव क्लोथ्स। अब हम क्या करते हैं, जो हमारा ये रॉ मटेरियल है ठीक है, कॉटन इज आर रॉ मटेरियल, जब हम इसे स्पिन करेंगे यानी कि मतलब मैंने यहाँ पे जो मशीन यूज करी है वो चरखा जिसे हम बोलते हैं,
उससे यूज करेंगे एंड व्हाट एट द एंड वी गॉट फाइनल प्रोडक्ट. क्या मिलेगा हमें? फाइनल प्रोडक्ट. अगेन आई एम सेइंग आई एम वेरी बैड एट ड्रॉइंग सो डोंट लुक एट माई ड्रॉइंग, जस्ट सी. कॉटन उसको हमने मशीन के थ्रू ट्रांसफॉर्म किया और हमें एक फाइनल प्रोडक्ट मिल गया, हमारा स्कर्ट. ठीक है, कॉटन स्कर्ट. वन एग्जाम्पल आई एम मोर हैविंग दैट इज अबाउट फॉर द शुगर केन. शुगर केन होती है, अब सी, अब शुगर केन के क्या कहते हैं, शुगर केन है, अगर मुझे चाय पीनी है, शुगर केन मीन्स गन्ना, अगर मुझे चाय पीनी है तो चाय में चीनी की जगह मैं सीधा शुगर केन को तो डालूंगी नहीं कि भाई ऑब्वियसली चीनी तो उसी से आती है तो मैं उसी को डाल लेती हूँ. नो, वी आर गोइंग टू यूज द प्रोडक्ट विच वी गेट फ्रॉम द शुगर. ठीक है, शुगर, गुड़. अब शुगर में दो तरीके की होती है, व्हाइट शुगर, ब्राउन शुगर, और गुड़ मीन्स द जैगरी. सो ब्राउन शुगर, व्हाइट शुगर एंड द जैगरी. सपोज इफ वॉन्ट टू आई वॉन्ट टू ईट, वही अगर मैं एग्जाम्पल हूं चाय वाला, तो आई एम गोइंग टू ईट द शुगर, राइट, नॉट द शुगर केन. गॉट इट? समझ में आया? आर यू गेटिंग माई पॉइंट? व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, इन द प्राइमरी, सेकेंडरी, इन द टर्शरी सेक्टर एंड इन द टर्शरी सेक्टर, सी, एक्टिविटीज विच प्रोवाइड सपोर्ट. क्या होता है, जो टर्शरी सेक्टर है इट इज कंसिडर्ड एज अ हेड ऑफ बोथ. हेड ऑफ बोथ क्यों? क्योंकि ये सपोर्ट करता है. प्राइमरी सेक्टर है हमारा, ये हमारा सेकेंडरी सेक्टर है और ये हमारा टर्शरी सेक्टर है, ये दोनों को सपोर्ट करता है. ठीक है, कैसे? सी, गुड प्रोड्यूस इन प्राइमरी एंड सेकेंडरी सेक्टर, दे नीड टू बी ट्रांसपोर्टेड. या तो वो ट्रक के थ्रू ट्रांसपोर्ट होंगी या वो कार के थ्रू ट्रांसपोर्ट होंगी, कार, ट्रेन, ट्रक, व्हाटएवर. ठीक है, देन इट वुड बी सोल्ड आउट एट द होलसेलर और रिटेलर शॉप. ठीक है, सो ये क्या है, अब वही वाली बात है, शुगर केन की मुझे शुगर चाहिए तो भाई शुगर केन के पैर तो है नहीं कि खुद चल के आ जाएगी और कहेगी लो जी मेरे को अब इसमें से जूस वूस निकाल कर खुद शुगर बना लो. नो, दे नीड टू बी ट्रांसपोर्टेड, राइट. और इसमें हमारी कुछ सर्विसेज भी आती है, जैसे हमारा कम्युनिकेशन हो गया, लेटर्स के थ्रू हो गया, टेलीफोन के थ्रू हो गया, तो हम कम्युनिकेशन भी करते हैं. ठीक है, एंड आफ्टर दैट वी नीड मनी ऑल्सो, सो हम मनी के थ्रू जो हम बैंक में उसे सेव करते हैं या बैंक के थ्रू करते हैं, वट एवर वी आर डूइंग. ठीक है, देयर आर सम एसेंशियल सर्विसेज ऑल्सो. एसेंशियल सर्विसेज मीन्स टीचर्स, डॉक्टर्स, बार्बर्स, लॉयर्स, वॉशरमैन एक्सेट्रा. सो दीज कंसिडर्ड इन द टर्शियरी सेक्टर. सी, देयर आर थ्री सेक्टर्स, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शियरी सेक्टर. इन तीनों से जो भी एक्टिविटीज प्रोड्यूस होती हैं, जिनसे हमें पैसा मिलता है, वो आर, दोज आर कंसिडर्ड एज अ इकोनॉमिक एक्टिविटीज बाय मैन एंड वुमेन. अब इसमें मैन और वुमेन की एक्टिविटीज दोनों इंक्लूड होते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई भी बायस नहीं किया हुआ कि ये एक्टिविटीज सिर्फ मैन करेंगे या ये एक्टिविटीज सिर्फ वुमेन करेंगे, राइट. सो आप टीचर्स देख लो, आपके मेल फीमेल दोनों होते हैं, डॉक्टर्स में भी, लॉयर्स में भी, बार्बर्स में भी होने लगे आप तो, द सलून्स यू आर हैविंग, वॉशरमैन, वॉशरवुमेन सब होते हैं. सो एवरीथिंग, इट इज नॉट बायस कि ये सिर्फ वुमेन ही करेंगे या ऐसा मैन ही करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं. ठीक है, सो आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू से अबाउट योर सकाल एंड विलास स्टोरी ऑल्सो, कि अगर हम इन्वेस्ट करेंगे पॉपुलेशन में इन द फॉर्म ऑफ एजुकेशन, मेडिकल केयर एंड ऑल, सो हमें दोज पॉपुलेशन विल बी कंसिडर्ड एज आर एसेट रेदर देन आर लायबिलिटी, राइट. और देयर आर थ्री सेक्टर्स विच गिव अस द मनी, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी सेक्टर, एंड दीज एक्टिविटीज आर कंसिडर्ड एज आर इकोनॉमिक एक्टिविटीज. इन द प्राइमरी सेक्टर वी कंसिडर द एक्सट्रैक्शन ऑफ रॉ मटीरियल, इन द सेकेंडरी सेक्टर वी कन्वर्ट द रॉ मटीरियल इन टू सेमी फिनिश और फिनिश गुड्स, एंड द टर्शरी सेक्टर प्रोवाइड अस सर्विसेज. गॉट इट? आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. इफ यू स्टिल इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट्स और एनीथिंग एल्स, सो यू कैन कॉन्टेक्ट मी फॉर द सेम. So students, at end, again I would like to say, stay home, stay safe, keep learning, and please take precautions to avoid any of the problem related to this virus. Okay? Thank you.